अरे बच्चों देखो, यहाँ तो ट्रेन और पुलिस कार का एक्सीडेंट हो गया। अरे अब क्या होगा बच्चों, ये देखो, यहाँ तो प्यारी प्यारी कार, हेलीकॉप्टर, जेसीबी सभी उल्टी पुल्टी पड़ी हैं। अब क्या होगा, कैसे सीधी होगी ये। अब क्या करें बच्चों, चलो जेसीबी से मदद मांगते हैं। वाह, ये देखो जेसीबी आ रही है। वाह, हमारी मदद के लिए। चलो जेसीबी अपना कमाल दिखाओ और इस ट्रेन को जल्दी से सीधा करो। अरे नहीं, जेसीबी ने तो पूरी ताकत लगा दी लेकिन ट्रेन सीधी नहीं हो रही है। शायद एक जेसीबी और लाना पड़ेगा। हाँ, शायद ऐसा ही लग रहा है। चलो एक और जेसीबी को बुलवाते हैं। हाँ, हमारी पुलिस कार भी काफ़ी बड़ी है, एक जेसीबी से सीधी नहीं होगी। ये देखो हमारी दूसरी जेसीबी आ रही है। चलो, वाह कितनी स्पीड में आ रही है भाई। चलो इसको लगाते हैं। चलो जल्दी से जेसीबी ट्रेन को सीधा करो। चलो लगाओ अपनी ताकत। ये देखो जेसीबी सीधा कर रही है। वाह, ये सूंड लगाई। अब देखो हाथी, तुम एक साइड हो जाओ। चलो दोनों एक साथ ताकत लगाना, लेकिन यहाँ से नहीं, यहाँ से लगाओ। हाँ, तब जाकर सीधी होगी। चलो अब देखते हैं सीधी हो पाती है या नहीं। अरे नहीं, ये क्या, जेसीबी से तो सीधा हो ही नहीं रहा है। अब क्या करें बच्चों, ट्रेन कैसे सीधी होगी हमारी। हमारी जेसीबी की सूंड छूट छूट जा रही है लेकिन ट्रेन सीधी नहीं हो रही है। अब क्या करें, चलो जेसीबी आगे धकाओ ट्रेन को। वाह, चलो अब सीधा कर कर देखो, शायद अब हो जाए। वाह, जेसीबी ने पूरी ताकत लगा दी लेकिन ट्रेन सीधी नहीं हो रही है। अब क्या करें, फिर से धकाई, अब फिर से ताकत लगाई। इस बार तो पक्के में ही सीधी हो जाएगी, जेसीबी ने अपनी पूरी ताकत लगा दी। ये देखो हो गई ना सीधी। वाह, ये देखो हमारी ट्रेन सीधी हो गई। थैंक यू जेसीबी। चलो अब जल्दी से पुलिस कार को और सीधा कर दो। चलो जल्दी घूमो। वाह, ये जा रही है हमारी जेसीबी, पुलिस कार को सीधा करेगी। ये देखो इसके पहिए पर सूंड लगाई, अब लगा रही है ताकत। अरे ये क्या बच्चों, पुलिस कार तो गोल गोल घूम रही है, जेसीबी ताकत लगाती है और घूम जाती है। अब क्या करें। अरे फिर से देखो, ये घूम गई, ये तो सीधी हो ही नहीं रही है। चलो इस बार हो जाएगी। वाह, ये तो हो ही गई सीधी। वाह, और लो अब जल्दी जल्दी से ट्रेन के ऊपर उसका सामान रख देते हैं। सारी ट्रेन भरनी है। चलो ये हेलीकॉप्टर रख दिया। ये देखो ये कार। वाह, ये दूसरी कार, ये तीसरी कार। वाह, ट्रेन लोड हो गई, अब ट्रेन जाने की तैयारी में है। ये देखो अब ट्रेन चली। वाह, ले जा रही है सभी को, है ना ट्रेन मज़ेदार।